अपने नाम की रिंगटोन बनाना चाहते हो तो गूगल ओपन करो, यहाँ सर्च करो रिंगटोन जिप। अब इस वेबसाइट पर क्लिक करो और नीचे दिए गए गानों में से अपना पसंदीदा गाना चुन लो और इस ऐड नाम वाले ऑप्शन पर क्लिक करो। अब यहाँ अपना नेम टाइप करो और यहाँ नीचे क्रिएट रिंगटोन पर क्लिक करो। अब यहाँ डायरेक्ट डाउनलोड पर क्लिक करो, आपकी रिंगटोन डाउनलोड हो जाएगी। और हाँ, यहाँ नीचे से भी आप अपनी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। और प्लीज कुछ भी करने से पहले मुझे फॉलो जरूर कर लेना, वरना अगर कुछ भूल गए तो दोबारा वीडियो नहीं मिलेगी।